नमस्कार दोस्तों, आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं एक बजट गेमिंग कीबोर्ड का जो कि फ्रंटेक की ओर से आता है। इसका मॉडल नंबर है KB0042 जिसमें RGB स्टाइल की बैकलिट कीबोर्ड है और फुल साइज की कीज है। व्हाइट और ब्लैक का कॉम्बिनेशन आपको प्रीमियम फील कराता है। बॉक्स सिंपल है लेकिन प्रोडक्ट का फोटो और फीचर्स आपको साफ साफ दिखाए गए हैं। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी बढ़िया है, सॉलिड है। यह कीबोर्ड आपको USB 2.0 के साथ आता है जिसके लिए आपको कोई ड्राइवर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सीधा अपने सिस्टम में लगाइए और इसको यूज कीजिए। कीबोर्ड की बैकलाइट जलाने के लिए आपको अलग से एक डेडिकेटेड कीज दिया हुआ है और पीछे की साइड में आपको दो स्टैंड देखने को मिलते हैं जो कि प्लास्टिक के ही हैं। यह कीबोर्ड आपको गेमिंग के लिए भी और डेली टाइपिंग के लिए दोनों के लिए कंफर्टेबल है। आप इसे बिल्कुल ले सकते हैं। और दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट में बताएं कि आपको कीबोर्ड कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।